हाँ नमस्कार दोस्तों, हम आ गए आपके अपने यूट्यूब चैनल नर्सिंग फार्मा में। तो आज का जो अपना वीडियो है कि बुखार का एक नॉर्मल ट्रीटमेंट डॉक्टर द्वारा क्या दिया जाता है जिससे बुखार सही हो जाता है। एक अचानक आपको बुखार आ जाए तो उसके लिए आपको ट्रीटमेंट क्या दिया जा सकता है, वो आज के हम इस वीडियो में जानेंगे। तो बुखार दो प्रकार से आते हैं। एक तो वो जो आपके हाथ पाँव सर दर्द होता है ऐसे आता है, और दूसरा बुखार जो रहता है वो आपको ठंड लगकर आता है। आपको बहुत तेज़ ठंड लगती है और फिर आपको बुखार आता है। ठीक है, तो आज हम जानेंगे इस वीडियो में कि इसके ट्रीटमेंट क्या है। तो बुखार के ट्रीटमेंट में जो अपनी जो पहली जो टेबलेट आती है वो रहती है आइबुप्रोफेन एंड पैरासीटामोल। आइबुप्रोफेन एंड पैरासीटामोल, आइबुजेसिक प्लस, इसमें आइबुजेसिक प्लस भी आती है। बहुत सारी ब्रांड में उपलब्ध है। कारफ्लाम, काम्बीफ्लाम, सिफ्लाम, बहुत सारे वेराइटी में ये उपलब्ध है। पर आइबुजेसिक जो है वो कंपनी, आइबुजेसिक जो कंपनी है उसको मैन्युफैक्चर सिप्ला करती है, इसलिए सिप्ला थोड़ी ब्रांडेड कंपनी है, इसलिए यह थोड़ी इसका कार्य अच्छा है, इसके रिजल्ट बहुत अच्छा है। तो पहली टेबलेट अपनी आइबुजेसिक प्लस, इसमें रहता है आइबुप्रोफेन एंड पैरासीटामोल। तो आइबुप्रोफेन जो रहता है वो दर्द को कम करती है एवं पैरासीटामोल जो है वो अपना बुखार को उतारने में काम करती है। और जो अपनी दूसरी जो टेबलेट है उसके बारे में हम आगे देखते हैं। दूसरी जो अपनी टेबलेट आती है वो आती है एंटीबायोटिक। तो एंटीबायोटिक अगर पेशेंट को नॉर्मल सर्दी या बुखार, केवल बुखार है, तो उसको सिप्लोक्स 500, सिप्रोफ्लॉक्सासिन हाइड्रोक्लोराइड सिप्लोक्स 500 दे सकते हैं। या अगर पेशेंट को खांसी भी है और गले में खराश हो रही है तो उसको हम एजिथ्रोमाइसिन जो टेबलेट जो मार्केट में लेस 250 नाम से जो आती है वह उपलब्ध कराते हैं। तो सिप्लोक्स 500 जो टेबलेट है यह नॉर्मल बुखार में दी जाती है, एवं जो एजिथ्रिन लेस 250 जो टेबलेट आती है इसको अगर गले में खराश है तो लेस 250 देते हैं। और अगर उसको पेशेंट को सर्दी खांसी भी है तो साथ में उसको जो टेस्क्यू डीएक्स जो टेबलेट आती है, टेस्क्यू डीएक्स जो ब्लू क्रॉस की जो टेबलेट है वह भी दे सकते हैं। टेस्क्यू डीएक्स भी देते हैं साथ में। और उसको बहुत अधिक सर्दी एवं सांस की थोड़ी बहुत प्रॉब्लम हो रही है तो साथ में उसको मोन्टेलुकास्ट दे देते हैं। मोन्टेलुकास्ट एवं ल्यूसिट्राजिन हाइड्रोक्लोराइड टेबलेट, यानी मोन्टिनाइल नाम से जो मार्केट में रहती है, एरिस्टो की है, जो ब्रांडेड कंपनी इसकी एरिस्टो है, यह 1 रोज़ रात में लेने के लिए दे देते। अब इनको लेना किस प्रकार है वो मैं आपको ये बताता हूँ। तो सबसे पहले अपनी जो टेबलेट आती है वो जो है आइबुजेसिक प्लस। तो आइबुजेसिक प्लस को सुबह शाम खाने के बाद लेना है आइबुजेसिक प्लस। और अगर वही नॉर्मल आपको बुखार है तो सिप्लोक्स लेना है, वरना एजिथ्रोमाइसिन लेना है। तो इन एंटीबायोटिक जो सिप्लोक्स या एजिथ्रोमाइसिन इसको भी आइबुजेसिक के साथ में सुबह शाम लेना है। और जो आइबुजेसिक के साथ में लेना है, अगली जो अपनी टेस्क्यू डीएक्स है इनको भी इनके साथ में लेना है, इनको भी इनके साथ में लेना है। और जो लास्ट वाली अपनी जो टेबलेट रहती है मोन्टिनाइल, इसको 1 रोज़ रात में लेने के लिए दी जाती है डॉक्टर द्वारा। इन टेबलेट को आप लेने से पहले अपने डॉक्टर की सलाह लें। और अगर आप इन टेबलेट को ले रहे हो तो अपने डॉक्टर की सलाह ले लें। एवं वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।